ಶ್ರೀ ಗುರು ಬಸವಲಿಂಗಾಯ ನಮಃ ವಿಶ್ವಗುರು ಮಹಾತ್ಮ ಬಸವಣ್ಣನವರನ್ನು ವಿಶ್ವ ಜ್ಯೋತಿ ಅಕ್ಕ ಮಹಾದೇವಿರವರನ್ನ ಸಕಲ ಶಿವ ಶರಣರನ್ನ ಎನ್ನ ಹೃದಯ ಮಂದಿರದಲ್ಲಿ ನಡೆಯುತ್ತ ಭಾರತೀಯರೆಲ್ಲರಿಗೂ ಬಸವ ನಾಡು ಶರಣರ ನಾಡು ಅನುಭವ ಮಂಟಪ ಬಸವ ಕಲ್ಯಾಣದ ಭೂಮಿಲಿಂದ ಈ ಸಾಯಂಕಾಲದ ಜಗತ್ತಿನ ಮಾನವರೆಲ್ಲರಿಗೂ ಶರಣು ಒಂದು ಬಸವಣ್ಣನವರ ವಚನ ಎನ್ನ ನುಡಿವೊಂದು ಪರಿ ಎನ್ನ ನಡೆವೊಂದು ಪರಿ ಎನ್ನೊಳಗೆ ಶುದ್ಧವಿಲ್ಲ ನೋಡಯ್ಯ ಈ ನುಡಿಗೆ ತಕ್ಕ ನಡೆ ಕಂಡರೆ ಕೂಡಲ ಸಂಗಮ ದೇವ ತನ್ನೊಳಗೇ ಇರುವನಯ್ಯ ತನ್ನೊಳಗೇ ಇರುವನಯ್ಯ इस वचन का भावार्थ क्या होता है अगर देश के अंदर अब के जो बुरा हालत चल रहा है इंसानियत पूरा खत्म हो चुका है इसको दोबारा सब लोगों को जोड़ने के लिए बार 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 हम लोगों को वचन का ही याद आता है तो बसवण्णा जी एक प्राइम मिनिस्टर होकर क्या कहते हैं या ना नुड़ीवंदो परी या ना नड़े वंदो परी जो जवान से हम बोलते हैं किसी दूसरे इंसान के साथ काम के वास्ते जैसा बोले वैसा अगर नहीं चला तो अंदर का मालिक नहीं बैठ सकता यहाँ पर झूठा कचरा जम जाता जब सृष्टि का मालिक अंदर नहीं बैठेगा क्योंकि बोलना एक चलना एक ये नहीं होना चाहिए कहते हैं हमारे बारहवीं शताब्दी के प्राइम मिनिस्टर प्रधानमंत्री जी महात्मा बसवाना जी आज के सभी जो राजकारणी लोग हैं जो चल रहा है देश के अंदर ये बुरे हालत इसको रुकाने के लिए सिर्फ बसवा कल्याण का एक ही एक इतिहास है दुनिया के अंदर बारहवीं शताब्दी के प्राइम मिनिस्टर महात्मा बसवंड जी का अनुभव मंडप के शरणों के वचन हर स्कूल के अंदर देश के अंदर हर राज्य के अंदर स्कूल के अंदर पढ़ाना चाहिए एन विलन उड़ैया इ नुड़ी के तक नड़े कंडरे हाँ काम बातें जरूरी रहना काम के रहना और जैसा बोलते वैसा करके दिखाना बस खत्म किसी के साथ झगड़ा ही नहीं होता ना पुलिस स्टेशन जाना जरूरत नहीं होता कोर्ट को जाने का जरूरत नहीं जेल को जाने का जरूरत नहीं एक दूसरे दूसरे के साथ धोखा करने का ऑटोमेटिक बंद हो जाएगा हूड़ी के तक का नड़े कंडरे है कूडल संगमा देवा तनवड़गे इवनिया ये तैतीस करोड़ जो भगवान बनाए हैं इतना जात पात वो नीच जो भी बनाए हैं यही लोग देश के गद्दार लोग हैं यही लोग देश के दुश्मन हैं बोलकर मालूम होता है इस वचन पढ़ने के बाद में आप सबको मैं विनती करता हूँ इस शाम के टाइम पर इस वचन के बारे में सब सोचिए वरना बीपी शुगर हार्ट अटैक वो बीमारी ये बीमारी क्योंकि अंदर जो मालिक है ना इनको सात्विक चाहिए सात्विक विचार सात्विक आचार सात्विक आहार ये सिखाता है महात्मा बसवन्नाथ जी का इस वचन तो बस हम सब लोग क्या भी परहेज करने की जरूरत है खाली अपने बातें जैसा बोले वैसा चलना अगर अपना हाथों से होता है तो होता बोलना नहीं तो नहीं होता बोलना बस ये आई अगर सब लोग हम कोशिश करेंगे कुछ ही दिनों में भारत देश के अंदर की वो कोई भी परेशानी सभी परेशानी दूर हो सकता बोलकर मैं इस गारंटी के साथ बोलते हुए आप सबको मन को लगा दिल को लगा तो 145 करोड़ जनता है ना भारत में इन सबको पहुँचने का, का काम कीजिए बोलकर मैं विनंती करते हुए और एक बार मैं बसवा कल्याण की जमीन से सर झुका कर करता हूँ